बेटा ये लो वाटर वाटर। क्या पूछूं इंग्लिश में? इंग्लिश आती है नहीं, पूछूं क्या अभी? एक काम करते, खाना ही खा लेते हैं। अच्छा रहेगा, खाना खाने के बाद इंग्लिश आ जाएगी शायद। आइए आइए आइए, पहले खाना खा लेते, आइए आइए। खाने में भाभी जी ने उंधियू बनाया है ना, उंधियू। हाँ हाँ, उंधियू ही बनाएगी ना, और आटा भी कहाँ है? क्या बोला आपने? कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं। बाप रे, बच गया, इधर ही थी, पता ही नहीं चला। आइए आइए आइए, खाना खा लेते, खाना खा लेते। One second, one second, one second. Can somebody tell me what is undiyu? राहिल बेटा क्या बोला? उंधियू, उंधियू क्या होता है? ओ उंधियू, उंधियू पूछ रहा है। उंधियू नहीं बेटा, you don't know about undiyu? Don't know about undiyu? बेटा see, undiyu means what? First you have to take vegetables from market, then काटने को क्या बोलते हैं? cut, then you have to cut the vegetables and then mixer में डालने का, then mixer, that's undiyu. That's undiyu. बेटा, he wanted to say mixed vegetables. Oh, mixed vegetables. Wow, uncle, my favorite uncle. Favorite. Good. अच्छा, ठीक है. So now let's come. खाने को क्या कहते हैं इंग्लिश में? Eat. बेटा, let's eat. Come. Let's eat. Oh. ज्यादा ही खा लिया उंधियू। अच्छा रहा उंधियू। बेटा, हाउ वाज उंधियू? या अंकल, वेरी टेस्टी। टेस्टी लगा, टेस्टी। अच्छा लगा मतलब। अच्छा। आपको कैसा लगा उंधियू? भाभी जी बहुत अच्छा बनाया था उंधियू। थैंक यू। Okay, so Rahil, what are you doing now? I am doing engineering. Oh wow, engineering. That's great. So which course you have taken? IT. क्या बात कर रहे हैं? कितना इंग्लिश बोलते हैं आजकल के बच्चे। Oh, very good. Like I had also done my engineering in IT only. It's very good field. So have you decided anything ahead, like going for masters in USA or Canada or going for MBA? Have you ever decided something? No, nothing. Okay. You have time. Chill. You have time. Yes. Enjoy your engineering life. Enjoy your college life. And keep coding. मुझे तो कुछ समझ में नहीं आता इसका, ये अकेला ही सब कुछ करता है, कुछ समझ में नहीं आता। साइंस, इंजीनियरिंग। हाँ वही, कब से दोनों बात कर रहे, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ऊपर से दोनों इंग्लिश में बात कर रहे तो और कुछ समझ में नहीं आ रहा है। हम दोनों को 10th के बाद साइंस लेना चाहिए था। गलती कर दिया कॉमर्स लेके। काम करते बाहर ही जाते हैं, बहुत दिनों से बाहर इंडिया घुमाने हो, बाहर जाते हैं। हाँ बाहर ही जाते हैं, इधर तो कुछ समझ में आ ही नहीं रहा है घर पे। बाहर ही जाते हैं। अरे सुनो, हम दोनों बाहर जा रहे हैं। हाँ, मैं भी घर के दूसरे काम कर लेती हूँ, और मास्क पहनकर जाना और सैनिटाइज करके जाना। हाँ, मास्क भी लगाएगी और सैनिटाइज भी कर लेगी। अच्छा, ठीक है। चलिए जाते हैं। So bro, what are you doing there? I have done many coding courses in Harvard University. That's all. I am just doing courses in Harvard University. Okay. Will you attend my online classes tomorrow? It will be with Bobby sir and it will be very fun. Yeah, definitely, Rahul. I will attend with you.
It will be fun. I will attend your online classes tomorrow. Definitely done.